हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे वीवो 15 प्रो की। तो देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा है वीवो वीवो 15 प्रो। देखिए बॉक्स, और ये वीवो की ब्रांडिंग, और काफ़ी अच्छा बॉक्स है। आज चलो अपन बॉक्स ओपन कर देखते हैं कि बॉक्स में क्या है। प्लीज़ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। देखिए बॉक्स, तो देखते बॉक्स। ये अपन ने बॉक्स ओपन कर लिया है। ये वीवो का स्टिकर, और ये वीवो का फ़ोन ब्लू कलर में। काफ़ी अच्छा फ़ोन, काफ़ी हल्का फ़ोन है और काफ़ी सॉलिड फ़ोन है। और इसका 48 मेगापिक्सल कैमरा है। बैक +8 +5 तीन कैमरे है। ट्रिपल कैमरा फ़ोन है ये। बॉक्स को अपने साइड रखते हैं, देखते हैं कैमरे में। और साथ में इसमें यूएसबी केबल, डाटा चार्जर, और बस। अब अपन फ़ोन को कवर से बाहर निकालते हैं। देखिए ये वीवो 15 प्रो अनबॉक्सिंग, और काफ़ी अच्छा बॉक्स है। अब देखते हैं फ़ोन। फ़ोन काफ़ी अच्छा हल्का फ़ोन है काफ़ी। अपन इसको बॉक्स बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि फ़ोन में क्या फीचर है। काफ़ी, देखिए दोस्तों, काफ़ी सही लुक है। ब्लू पर्पल कलर बेहतरीन ज़बरदस्त लग रहा है। शाइनिंग देखिए इसके। 3 कैमरा, ट्रिपल कैमरा है। पॉपऑन फ्रंट फेसिंग पॉपऑन कैमरा है इसका। क्या ज़बरदस्त, क्या फ़ोन है। और ये देखिए वीवो 15 प्रो, ज़बरदस्त फ़ोन। और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल कैमरा है, जो वर्ल्ड हाईएस्ट है। ये पॉपकॉर्न कैमरा है, काफ़ी बेटर। और 32, मतलब जैसे आप करोगे सेल्फी करोगे तो अपने आप ये बाहर निकलेगा और अंदर कुछ है। काफ़ी, मतलब ये भी तो हाईएस्ट ये ऐसा काम करता है दोस्तों, सबसे हाईएस्ट वो। प्लीज़ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें।